तेरी बेवफाई ने मुझे एक वक्त में तोड़ा भी और संभाला भी। पहले मुझे लगता था कि तुम्हारे जाने के बाद मेरी दुनिया रुक गई है, जैसे सांस चल रही हो। लेकिन जिंदगी नहीं। हर सुबह उठ कर कुछ पल के लिए भूल जाता था कि तुम मेरी जिंदगी का हिस्सा नहीं हो। और फिर सच याद आता तो दिल फिर से हल्का सा टूट जाता है। रोज का टूटना शायद सबसे मुश्किल था। एक ही दर्द को हर दिन नए तरीके से महसूस करना। तुम्हारी याद अब भी मेरे साथ है, लेकिन पहले जैसी तेज नहीं। अब वो एक नरम सी चुभन है, जैसे पुरानी किताब के दरमियां दबा हुआ कोई फूल सूख चुका है, लेकिन उसकी खुशबू अब भी कहीं बाकी है। मैं उस खुशबू को महसूस करता हूँ, मुस्कुरा देता हूँ और फिर उसे वापस दिल के उसी सफ़े में रख देता हूँ। कभी कभी सोचता हूँ कि तुम्हारी बेवफाई ने मुझे सबसे ज्यादा क्या छीना। शायद तुम नहीं, बल्कि मेरा वो हिस्सा जो तुम पर पूरा भरोसा करता था। वो मासूमियत, वो बिना डरे किसी को दिल दे देना, वो यकीन कि अगर मोहब्बत सच हो तो निभा भी होती है। तुम्हारे जाने के बाद ये सब धीरे धीरे बदल गया, लेकिन शायद ये बदलाव जरूरी था। मैंने सीखा कि अपनी खुशी किसी और के रहने पर मत रखो, अपना सुकून किसी और की आवाज में मत ढूंढो। क्योंकि जब वह आवाज खामोश हो जाए तो इंसान खुद को सुनना भूल जाता है। तुम्हारी बातें याद है मुझे, तुम्हारा कहना कि मैं हूं ना। कितना अजीब लगता है अब वो सोच कर, जो इंसान हमेशा होने का वादा करता है, कभी कभी वही सबसे पहले चला जाता है। लेकिन मैं अब उस वादे से नाराज नहीं हूं। मैंने माफ कर दिया है, तुम्हें भी और खुद को भी। खुद को इसलिए कि मैंने किसी को इतना चाहा कि अपनी पहचान तक उसमें रख दी। तुम्हें इसलिए कि शायद तुम वैसे महसूस ही नहीं कर सकती थी जैसे मैं करता था। हर दिल का अंदाज अलग होता है, हर मोहब्बत का वजन एक जैसा नहीं होता। अब जब तुम याद आती हो मैं दिल को कहता हूँ ठीक है, वो भी मेरी कहानी का हिस्सा थी। बस इतना ना शिकायत ना उम्मीद ना इंतजार, सिर्फ एक कबूलियत में सुकून है। तुम मेरी जिंदगी की एक अधूरी नज़्म हो, जो पूरी ना सही लेकिन खूबसूरत थी। और अब मैं अपनी नई नज़्म लिख रहा हूँ, इस बार अपने लिए। मेरे का है, हर दिल का अंदाज अलग होता है, हर मोहब्बत का वजन एक जैसा नहीं होता। अब जब तुम याद आती हो मैं दिल को कहता हूँ ठीक है, वो भी मेरी कहानी का हिस्सा थी। बस इतना ना शिकायत ना उम्मीद ना इंतजार, सिर्फ एक कबूलियत, और इसी कबूलियत में सुकून है। तुम मेरी जिंदगी की एक अधूरी नज़्म हो, जो पूरी ना सही लेकिन खूबसूरत थी। और अब मैं अपनी नई नज़्म लिख रहा हूँ, इस बार अपने लिए। पोपिक्स
बेवफाई ने पहले मुझे अंदर तक हिला दिया था, लेकिन अब वही दर्द धीरे धीरे एक नरम सा सुकून बन रहा है। जैसे कोई पुरानी कहानी हो जो हर बार याद आए तो रुलाए नहीं, बस चुप करा दे। मैं अब भी कभी कभी तुम्हें याद करता हूँ, मगर अब उस याद में पहले जैसी तड़प नहीं होती। बस एक हल्की सी कमी महसूस होती है, और फिर मैं गहरी सांस लेकर उसे हवा में छोड़ देता हूँ। तुम्हारी याद अब मेरे साथ लड़ती नहीं, मेरे पास बैठती है। मैं अक्सर सोचता हूँ कि हम दोनों के दरमियाँ जो कुछ था उसमें झूठ क्या था और सच क्या। शायद तुम्हारे लिए वो बस एक वक्त था, लेकिन मेरे लिए वो मेरी जिंदगी का एक हिस्सा था। तुम्हारी आवाज में जो अपनापन था, तुम्हारी बातों में जो नरमी थी, उसने मुझे यकीन दिलाया था कि इस बार दिल को सहारा मिल गया है। मैंने तुम्हें अपने दिन का सुकून बना लिया था। हर सुबह तुम्हारी याद से शुरू होती थी, हर रात तुम्हारी बात के बिना अधूरी लगती थी। मैं तुम्हारी फिक्र करता था बिना किसी वजह के। तुम खुश होती तो मेरा दिल हल्का हो जाता, तुम उदास होती तो मेरी रात बेचैन हो जाती। ये सब मेरे लिए मोहब्बत थी, सीधी साफ बिना शर्त की, लेकिन फिर तुम बदलने लगी। तुम्हारी बातों में फसला आने लगा, तुम्हारी खामोशी में दूरी महसूस होने लगी। मैंने हर बार खुद को तसल्ली दी कि सब ठीक हो जाएगा, लेकिन कुछ रिश्तों में जो दरार आ जाए वो सिर्फ लफ्जों से नहीं भरती। और फिर तुम चली गई इतनी आसानी से, जैसे मैं कभी तुम्हारी दुनिया का हिस्सा था ही नहीं। उस वक्त मुझे लगा था कि शायद मैं कभी ठीक नहीं हो पाऊंगा। हर जगह तुम नजर आती थी, हर खामोशी में तुम्हारी कमी होती थी। मैंने बहुत दफा खुद से पूछा मेरी कमी क्या थी। क्या मेरी मोहब्बत कम थी, क्या मेरी सच्चाई कम थी। लेकिन अब मैं जानता हूँ मेरी कोई कमी नहीं थी। जो दिल तुम्हारी कदर ना कर सके, उसके लिए अपनी मोहब्बत को कम मत समझो। मैंने जो दिया दिल से दिया, और चाहे तुमने उससे संभाला नहीं, उससे मेरी सच्चाई कम नहीं होती। अब मैं धीरे धीरे अपने अंदर वापस लौट रहा हूँ। अपनी खामोशी में सुकून ढूंढ रहा हूँ, अपने दिल को समझा रहा हूँ कि हर अधूरी कहानी नाकामी नहीं होती। कुछ कहानियाँ सिर्फ हमें मजबूत बनाने के लिए होती हैं। तुम मेरी जिंदगी का एक
एक दर्द भरा सफा हो, लेकिन अब तुम मेरी रूह का बोझ नहीं हो। मैं तुम्हें याद मरता हूँ, लेकिन तुम्हारे बिना भी ठीक हूँ। और शायद इसी एहसास में सबसे गहरा सुकून छुपा है। तेरी बेवफाई ने जो दर्द दिया था, वो अब धीरे धीरे एक खामोश सा हिस्सा बन गया है मेरी जिंदगी का। पहले लगता था कि ये बोझ कभी हल्का नहीं होगा, कि हर याद मुझे वापस उसी अंधेरे में ले जाएगी जहां से निकलना नामुमकिन लगता था। लेकिन वक्त ने सिखाया कि हर दर्द को मिटाना जरूरी नहीं होता, कभी कभी उसके साथ जीना सीखना ही काफी होता है। मैं अब भी कभी कभी रुक कर तुम्हारे बारे में सोचता हूँ। तुम्हारी बातें याद आती हैं, वो छोटी छोटी चीजें जो शायद तुम भूल चुकी हो, लेकिन मेरे लिए वो सब कभी बहुत कीमती थी। तुम्हारा एक सीधा सा कैसे हो मेरे पूरे दिन को हल्का कर देता था। तुम्हारी हंसी में एक अजीब सी रोशनी थी, जो मेरे अंदर तक उतर जाती थी। मुझे लगा था कि तुम मेरी पनाह हो, जब दुनिया भारी लगती थी। तुम्हारी बात हल्का कर देती थी, जब दिल उदास होता था। तुम्हारा नाम सुकून देता था। मैंने तुम्हें सिर्फ अपना नहीं समझा, मैंने तुम्हें अपना सुकून ढूंढ लिया था। शायद यही मेरी सबसे बड़ी भूल थी, किसी और में अपना सुकून ढूंढना। क्योंकि जब तुम चली गई, तुम अपने साथ मेरा वो सुकून भी ले गई। मैंने बहुत दिन तुम्हारे बिना जीना नहीं, बस गुजरना सीखा। दिन मिलते थे लेकिन महसूस नहीं होते थे, रात होती थी लेकिन नींद नहीं आती थी। हर चीज चल रही थी, बस मैं अंदर से रुक गया था। लेकिन धीरे धीरे, बहुत धीरे मैं वापस अपने पास आया। मैंने खुद से बात करना शुरू किया, अपनी खामोशी को दुश्मन समझना छोड़ दिया। मैंने जाना कि जो दर्द तुमने किया, उससे भागना जरूरी नहीं, उससे महसूस करना जरूरी है, तभी वो हल्का होता है। अब तुम याद आती होगे, तू तो नहीं, बस एक हल्का सा एहसास होता है कि याद एक पुरानी कहानी। मैं अब भी मानता हूँ कि जो मैंने तुम्हारे लिए महसूस किया वो सच था, और ये बात मुझे सुकून देती, क्योंकि बेवफाई तुम्हारी थी, झूठ तुम्हारा था। मेरी मोहब्बत नहीं। मैं सच्चा था, और अब मैं फिर से जी रहा हूं, अपने लिए, अपने सुकून के लिए।
तुम मेरी जिंदगी नर्द बनकर आई थी, लेकिन जाते जाते तुमने मुझे एक बहुत गहरी चीज सिखा दी। खुद से मोहब्बत सबसे जरूरी होती है। और अब मैं वही सीख रहा